बीजेपी के कार्यकर्ताओं के द्वारा देश के अलग अलग हिस्सों में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर और लेनिन एवं महात्मा गांधी की प्रतिमा को तोड़े जाने को लेकर चारा घोटाले मामले में बिहार के मुख्यमंत्री सचिव अंजनी सिंह का नाम सामने आने के सवाल को लेकर राजद के विधायकों ने विधानसभा के समक्ष प्रदर्शन किया। राजद के विधायकों ने बिहार सरकार के तत्काल मुख्य सचिव को उनके पद से हटाने की मांग भी कर डाली। SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट।